जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जी इम्तियाज़ हुसैन और आज का जो सेशन है इसमें हम बात करेंगे मिस्ट सिस्टम के हवाले से या शावर सिस्टम के हवाले से। ये दोनों अलग सिस्टम है। मिस्ट अलग चीज़ है, शावर अलग अलग चीज़ है। तो हमारे आम तौर पे जो छोटे किसान हैं जिनके पास जो क्रॉस ब्रीड के जो जानवर हैं, अच्छे जानवर हैं क्रॉस ब्रीड के या इवन एवरेज जानवर भी हैं, तो उनकी कोशिश होती है कि अपने जानवरों को जो है जितना आरामदेह माहौल जो है प्रोवाइड किया जा सके। तो इस सिलसिले में शावर सिस्टम या मिस्ट सिस्टम की इंस्टॉलेशन बड़ी आम है। अब सारे किसान दोस्त जिनके पास क्रॉस ब्रीड के जानवर हैं और वो शौक़ भी करते हैं, तो उन्होंने लगवाए हुए हैं अक्सर अपने फार्म्स के ऊपर। जो बड़े फार्म्स हैं उनकी मैं बात नहीं कर रहा, क्योंकि उनके पास टेक्निकल टीम्स होती हैं, उनकी मैनेजमेंट बड़ी अच्छी होती है, प्रॉपर एक वो मैनेज तरीके से वो सारी चीज़ों को कर रहे होते हैं। लेकिन जो हमारा छोटा किसान है वो ये समझता है कि मैंने अब ये सिस्टम लगवा दिया है, मिस्ट का सिस्टम लग गया है, तो अब ये मेरे जानवर जो हैं वो पुरसकून रहेंगे। लेकिन इस सिस्टम के अंदर एक बड़ा बेसिक एक पॉइंट है जो कि हमारे छोटे किसान आम तौर पे उससे लाइल्म होते हैं, और इसी लाइल्मी के अंदर होता क्या है कि वो बजाय फ़ायदा करने के उल्टा वो नुकसान करते हैं। क्योंकि ये सिस्टम लगवाने का मकसद तो यही होता है कि जानवर जो हैं वो पुरसकून रहें, जानवरों को मसला ना हो, जानवरों को गर्मी ना लगे, जानवर ठंडे रहें। तो एक बेसिक गलती है जिसकी वजह से वो बजाय जानवर जो है वो पुरसकून होने के, जानवर ज़्यादा जो है वो ख़राब होने लग जाते हैं, ज़्यादा हीट करने लग जाते हैं, ज़्यादा उनको गर्मी या मुश्किल का सामना करना पड़ता है। जहाँ तक इसकी इंस्टॉलेशन की बात है, तो ये जो मिस्ट सिस्टम लगता है, ये जो आम छोटे फार्मर्स के लिए ये बड़ा सस्ता, बड़ा इजी टू इंस्टॉल है, बड़ी आसान है इसकी इंस्टॉलेशन भी है जो है। और इसके जो सप्लायर्स हैं वो यूट्यूब के ऊपर भी आपको मिल जाएंगे। इंटरनेट पे थोड़ी सी आप ब्राउजिंग करें, थोड़ी सर्च करें तो आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाएंगे। वो होम डिलीवरी आपको देते हैं, आप उनके चार्जेस पे कर दें, या दराज के ऊपर भी ये मुकम्मल सिस्टम जो है वो मौजूद है। मुख्तलिफ सप्लायर्स हैं जो ये बेच रहे हैं। तो इसकी इंस्टॉलेशन तो एक अलग चीज़ हो गई, वो उसके ऊपर मेरी अलग से वीडियो भी मौजूद है, या आप इंटरनेट के ऊपर सर्च कर लें, आपको मिल जाएगा। तो अब जिन दोस्तों ने ये सिस्टम इंस्टॉल किया हुआ है उनके लिए मेरी जो गुजारिश है वो ये है कि जो मई का, जून का या जुलाई का भी जो आधा महीना है, इन 2 अढ़ाई महीनों के, 3 महीनों के अंदर तो जो आप मिस्ट का सिस्टम चला रहे हैं वो बड़ा अच्छा परफॉर्म करता है। जानवरों को वो फुहार पड़ रही होती है, उनके ऊपर बारीक मिस्ट सी, भाप सी बन रही होती है पानी की, वो बड़ी अच्छी, मतलब वो जानवरों के लिए बड़ी पुरसकून होती है। लेकिन जैसे ही जुलाई का लेटर हाफ, जो जुलाई के आखिरी 15 दिन हैं, इसी तरह अगस्त और सितंबर, ये जो 2.5-3 महीने हैं, इस टाइम के अंदर क्योंकि हवा के अंदर नमी बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो आप कोशिश करें कि इन 2.5-3 महीनों के अंदर मिस्ट का सिस्टम ना चलाएं, उसको उसको शावर में कन्वर्ट कर दें। ये जिस सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ, जो कि मेरी यूट्यूब के ऊपर, जो मेरे चैनल के ऊपर वीडियोज़ 1-2 मौजूद हैं, उसकी मैं उस सिस्टम की बात कर रहा हूँ। उसके अंदर क्या होता है कि आप सिंपल वो जो नोज़ल है उसकी, उस नोज़ल को जितना आप टाइट करते जाएंगे उतनी ज़्यादा वो मिस्ट में तब्दील होती जाएगी। जितना उसको आप थोड़ा सा लूज़न करेंगे, थोड़ा ढीला करेंगे, उस जो नोज़ल्स हैं जो सिस्टम की जो पाइप के साथ अटैच होती हैं, उन नोज़ल्स को जितना ढीला करेंगे तो वो पानी की ज़्यादा मकदार फेंकने लग जाते हैं। वो एक फवारा जो होता है वो फवारे की शक्ल में पानी फेंकता है। तो ये जो अगस्त का, सितंबर का या जुलाई के जो आखिरी 10-12-15 दिन हैं, इस टाइम के अंदर बेहतर ये है, बल्कि करना ही ऐसे चाहिए कि इस ड्यूरेशन के अंदर, इन 2-3 महीनों के अंदर, जुलाई अगस्त में आप वो जो आपका मिस्ट का सिस्टम जो पहले चल रहा है, जो पिछले 3 महीने से, उसको आप शावर के अंदर तब्दील कर दें। पानी की सप्लाई ज़रा ज़्यादा कर दें। पानी बार बार, ड्रम आपने रखा हुआ है, आपने कोई बड़ी टैंकी रखी है, उसके अंदर पानी की जो वो सप्लाई, अगर आप पहले एक दफ़ा भरते हैं तो उसको 2 दफ़ा या उसको 2-3 दफ़ा चेक करते रहें पानी, ताकि कम ना हो, क्योंकि खाली पंप चलेगा तो वो ख़राब होने का भी ख़तरा होता है। तो कहने का मकसद ये है कि उसको आप शावर में तब्दील कर दें। अगर आप इन 3 महीनों के अंदर मिस्ट चलाएंगे, मिस्ट का सिस्टम जो कि भाप सी पानी की फेंकता है, उसके अंदर जानवर आपके बजाय सुकून करने के बजाय वो खुश होने के, वो जानवर ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। हवा के अंदर नमी पहले बहुत ज़्यादा होती है, हब्स बना होता है, तो वो जो फुहार है वो ज़्यादा हब्स बना देगी आपके उस क्लोज्ड एनवायरनमेंट के अंदर, बरामदे के अंदर, शेड के अंदर, या जो भी जिस तरह से भी आपने वो जानवरों को अपने जो भी जगह प्रोवाइड की, उसके अंदर वो ज़्यादा हब्स बना देंगे। इसलिए मिस्ट को ख़त्म करें। ये 3 महीने जो हैं आखिरी, पहले 3 महीनों के अंदर मिस्ट चल जाती है, लेकिन जो आखिरी 3 महीने हैं, जो जुलाई और अगस्त और सितंबर, ये जो मैंने ज़िक्र किया आपसे,
इन 3 महीनों के अंदर उन नोज़ल्स को आप थोड़ा सा ढीला कर दें ताकि पानी जो है वो भाप की शक्ल में ना गिरे, बल्कि फव्वारे में से जैसे पानी निकलता है इस तरह से पानी गिरे। उसके अंदर जब जानवर नहाएंगे या उसके अंदर जब जानवर रहेंगे तो वो जानवरों को ठंडक देगा, वो नमी नहीं बनने देगा, वो हवा की जो नमी है वही रहेगी, मज़ीद उसमें नमी ऐड नहीं करेगा। तो उससे यह है कि जानवर काफ़ी हद तक पुरसकून होंगे। अगर आप मिस्ट चला रहे हैं तो आपके जानवर इस टाइम के अंदर ज़्यादा गर्मी स्टार्ट करना शुरू कर दें, ज़्यादा गर्मी जो है वो महसूस करना शुरू कर देंगे, तो वो बजाय फ़ायदे के वो उल्टा खुदा न खास्ता नुकसान की तरफ चली जाएगी चीज़, और आपने जो एक वो ख़र्चा किया हुआ है, जो शौक़ किया हुआ, उसका जो असल मकसद है वो फौत हो जाएगा। वो असल मकसद आप हासिल नहीं कर सकेंगे, बजाय फ़ायदे के आप नुकसान की तरफ चले जाएंगे। तो यही छोटा सा मैसेज था मेरा। बाकी ये सिस्टम इजीली अवेलेबल है, मैंने आपको बताया कि यूट्यूब के ऊपर भी इसके सप्लायर्स मौजूद हैं। आप यूट्यूब के ऊपर लिखें चीप मिस्ट सिस्टम या चीप शावर सिस्टम, या इस तरह आप सर्च करें तो आपको वो मिल जाएंगे। इसकी नोज़ल्स बड़ी सिंपल होती हैं, बड़ी लोहे की भी मिल जाती हैं, लेकिन जो प्लास्टिक की नोज़ल्स हैं वो सस्ती भी होती हैं, और ये सस्ता सा सिस्टम है, इतना महंगा नहीं है। मेरी डिटेल्ड वीडियो जो है वो यूट्यूब के ऊपर मौजूद है, मेरे चैनल पे आप वो भी देख सकते हैं, या उसके अलावा भी काफ़ी दोस्तों ने वीडियोज़ इसके ऊपर बनाई हुई हैं। कोई सी भी आप देख के तो आपको आइडिया हो जाएगा। इंस्टॉलेशन भी इसकी ईजी है। बाकी जो पहले 3 महीने हैं उनमें नोज़ल्स को थोड़ा टाइट कर दें ताकि पानी जो है वो भाप की शक्ल में, मिस्ट की शक्ल में जो है वो जानवरों के ऊपर पड़े। जबकि जैसे ही हब्स का महीने आए, जैसे जुलाई, अगस्त है, सितंबर है, इन महीनों के अंदर आप जो है वो नोज़ल्स को ढीला कर दें ताकि पानी फव्वारे की शक्ल में जानवरों पे पड़े और जानवर नहाएं उसके अंदर। तो दुआ में याद रखिएगा जी, अपना ख्याल रखिएगा। यही छोटा सा मैसेज था जो मैंने कहा मैं आप दोस्तों को शेयर कर दूं। तो अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।